आज मैं जा रहा हूँ KTM ड्यूक 200 में। अभी थोड़ा डर ही लगता है। अब आपको मोटो ब्लॉग में मज़ा आने वाला है, काफ़ी ज़्यादा मज़ा आने वाला है। तो वेलकम अगेन टू अनदर ब्लॉग। और आज हम जा रहे हैं सोलन भी जाएंगे, DC ऑफिस भी जाएंगे। तो आज मैं जा रहा हूँ KTM ड्यूक 200 में। सो आपको ऑल ओवर लुक दिखा दूँ इसकी बाइक की। हेडलाइट तो बड़ी प्यारी है, एंटॉर्क की याद दिलाती है हेडलाइट इसकी, हाँ ना। बाकी चलते हैं और आपको आगे मिलता हूँ। एंटॉर्क से बाहर आ जाओ। सो स्टार्ट कर दिए, अभी थोड़ा डर ही लगता है। ठीक है भैया, बाय। पहले गियर में और एक टायर हवा। नहीं यार, मेरी पैंट फंस रही है इसमें। तो इसको प्यार प्यार से ही चलाएंगे। आगे है स्पीड कैम लगे हुए। और एक बार ही बताओ यार, किस हिसाब का ये लुक दे रहा है, मतलब सही भी लग रहा है कि नहीं लग रहा है। अब आपको मोटो ब्लॉग में मज़ा आने वाला है, काफ़ी ज़्यादा मज़ा आने वाला है। तो आई डोंट नो यार, मेरे को ना इसमें ना किसी चीज़ की आवाज़ आ रही है, कर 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 कर, पता नहीं नंबर प्लेट की है मेरे ख्याल से। आई डोंट नो, मुझे नहीं आइडिया। थोड़ी जब वाइब्रेट हो रही है ना गियर लो, या फिर समझ रहे हो ना, तब करके ये थोड़ी मतलब वाइब्रेट सी मार रही है, मतलब वाइब्रेट मार रही है। और साथ में वो साउंड आ रही कुछ अनोइंग जैसी बैक साइड से आ रही है। आई डोंट नो कि इधर इंजन वाले साइड से आ रही है। एक बार सोलन में दिखा देता हूँ। क्योंकि है तो नॉर्मली है चलने में, अगर वैसी होती कुछ दिक्कत होती तो उतना चलती भी नहीं। और मैं पहुंच चुका हूँ शिमला। ये देखो मेरे सामने शिमला है, देख सकते हो आप लोग यार, कितना सही दिख रहा है। बाकी चलते हैं ऊपर और मिलता हूँ मैं आपको डायरेक्टली। यार DC ऑफिस का थोड़ा काम था, वो करा के मैं आपको मिलता हूँ। आपको मतलब सोलन शायद क्या मतलब 90% चांस है कि मैं आज सोलन जाऊँ। बाकी देखते हैं। आज मैं पहुँच चुका हूँ शोगी। और अभी मेरे को थोड़ा सा हाथ भी बैठने लग गया है मेरा इसमें। ओ अंकल जी, ये आराम से नहीं चलते भाई KTM वाले, शायद मैं भी ना चलूं भाई। बहुत सही भाग रही है, बहुत सही भाग रही है। मेरे को कंट्रोल कैसे होती है, गियर डाउन करो, ब्रेक की ज़रूरत ही नहीं है इसमें। मैं इसको अभी भगा कर नहीं कर रहा यार, ये क्योंकि इसकी फर्स्ट सर्विस वगैरह अभी पेंडिंग है। अभी इसका पेंडिंग है काम वगैरह, सर्विसिंग वगैरह, इसमें मैं 50-60 से ऊपर इसको नहीं ले जाऊँगा। और ये सामने देखो डॉग आ गया था अभी। तो इसको मैं ज़्यादा नहीं भिगा रहा, क्योंकि यार इसमें सर्विसिंग का भी रहता है। और 60 से ऊपर नहीं ले जाऊँगा इसे। 60 भी से मैं हाईवे पे ले जा रहा हूँ, जहाँ पे थोड़ा मतलब अच्छा रोड है और सीधा प्लेन रोड है। बाकी हम कंडा घाट पहुँच गए और आपको डायरेक्टली आगे मिलते हैं। टायर ठंडे हो गए? वो तो होने हैं भाई, गाड़ी में थोड़ी ना हम। ऐसे मुझे डर लगता है भाई बहुत ज़्यादा। मैं इसलिए क्लच ब्रेक दोनों का और यूज़ करके, अभी क्योंकि मेरा हाथ नहीं बैठा है इस पर प्रॉपरली, तो मैं कोई फुकरापंथी या फिर इसको उस हिसाब से नहीं चलाऊँगा जिस हिसाब से चलना चाहती है। और ये चलना भी वैसे ही चाहती है जैसा आपने वीडियोस वगैरह में देखा है, बट हम इसे वैसे नहीं चलाएँगे। आप इस पे देख सकते हो आप, यहाँ पे एक बारी HR बस वाले ने आंटी उड़ा दी थी। तो भाई बहुत ही ख़तरनाक सीन हुआ था उस टाइम पे। HR बस थी हरियाणा रोडवेज, और पता नहीं आंटी का क्या हुआ। पहुंच गए। चलो मिलता हूँ भैया, ठीक है, ओके ओके। तो मिलेंगे आपको किसी और नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। बाकी मिलते हैं यार किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर और हैव अ नाइस डे। और थैंक्स फॉर सपोर्टिंग यार। एक मतलब जिसने सब्सक्राइब नहीं किया, ध्यान से देखो नीचे रेड कलर का
सब्सक्राइब लिखा आ रहा होगा, उस पर क्लिक करके आप सब्सक्राइब कर सकते हो, जिससे मुझे मोटिवेशन और प्लस थोड़ा फ़ायदा होगा, जिस वजह से मैं आपको और अच्छा कंटेंट दे पाऊँगा। बाकी मिलूँगा किसी और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर और थैंक्स फॉर वॉचिंग।